Hey guys, my name is Ammar Shahid and welcome back to my channel. So इस वीडियो के अंदर हम लोग पीसी बिल्ड करेंगे अंडर 6K। तो इस पीसी के अंदर PUBG मोबाइल चल जाएगी, उसके अलावा PUBG PC लाइट और GTA 5 ऑन 30 FPS और जो भी इस लेवल की गेम्स है वो सारी चल जाएंगी। तो ये पीसी मैंने लिया है, तो इसके मैं एंड पे आपको बेंचमार्क्स भी दिखाऊंगा, तो आपने ज़रूर देखने। तो अब आए चलते हैं पीसी की तरफ और मैं आपको उसकी प्राइस भी साथ बताता हूँ और फिर हम उसका बेंचमार्क्स करेंगे। तो ये पीसी है, तो ये जो कंप्लीट पीसी विदाउट ग्राफिक कार्ड की प्राइस हमें अराउंड ये 4000 के अंदर पड़ा है। और ये कोर टू डू है और और DDR2 है और 4GB रैम है। और हमें इसके अंदर 320 नहीं 160 हार्ड मिली है 4000 के अंदर। और बाकी 2000 के अंदर हमें ये वाला ग्राफिक कार्ड मिला है, ये NVS 315। ये 1GB DDR3 है, तो ये हमें 2000 तक का मिला है। और अब हम करने लगे हैं इसके बेंचमार्क टेस्ट। तो चलें अब बेंचमार्क टेस्ट करते हैं। और इसके अंदर मैंने विंडो कर ली है। तो यार मेरा ओपिनियन ये है कि कभी आप 6K के अंदर पीसी ले रहे हैं तो आप अपना बजट थोड़ा इंक्रीज़ करें और इसको आप अराउंड 10K तक लेके जाएं, क्योंकि उधर आपको i3 आ जाएगा और या कोर टू क्वाड आ जाएगा 1GB ग्राफिक कार्ड के साथ। इसके अंदर मसला ये है कि PUBG मोबाइल प्लेएबल नहीं है, क्योंकि PUBG मोबाइल थोड़ी स्लटर करती है, थोड़ी नहीं काफ़ी ज़्यादा करती है, स्लटर करती है, प्लेएबल नहीं है। तो बाकी PUBG PC और लाइट और GTA 5 की जहाँ तक बात है उसकी गारंटी है, वो इस PC के अंदर चलती है। PUBG PC वरीलो पे और जो GTA 5 है वो 30 FPS पे चलती है, लेकिन बाज़ दफ़ा स्लटर करती है। लेकिन GTA 5 ऑफलाइन चलेगी, ऑनलाइन नहीं चलेगी। मैंने ये भी ट्राई किया है। तो यार इधर मैं वीडियो को एंड कर रहा हूँ और अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर। खुदा हाफिज़।